सारी मादियां अब निकलेंगी। ये आपकी बात, ये देखें इनकी भी प्रैक्टिस करवाई जा रही है। फ्रेंड तो कहते हैं आप तक, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे और खुश होंगे। तो जैसे आप देख रहे हैं आज का व्लॉग हमने बहुत लेट स्टार्ट किया है, ठीक है। आज हम मतलब कि ये जो पिजन वगैरह है हमारे, इनको प्रैक्टिस वगैरह करवानी है। इसी के साथ साथ ये देख सकते हैं उस्मान भाई इनका काफी ख्याल कर रहे हैं। ये देखें इनको उड़ाने में और इनकी प्रैक्टिस करवाने में इनका काफी रूल होता है, ठीक है। तो वीडियो आज हमने वैसे ही लेट किया, हमारी आँख वगैरह नहीं खुली। तो कुछ सीजन हमारे माशाल्लाह ये है कि काफी 1-2 घंटे उड़ कर आए हैं, क्योंकि उन्होंने काफी मेहनत की है। तो आपसे वो भी डिस्कस करते हैं जो हमारे सीजन है। ये देख सकते हैं उस्मान भाई इनकी काफी मेहनत करवा रहे हैं। और उसी के साथ साथ ये देख सकते हैं हमारे ये जो पिजन बैठे हुए हैं, ठीक है। तो आपको वो भी दिखाते हैं। तो उस्मान भाई ये देखेंगे मेहनत बहुत ज्यादा कर रहे हैं इन पे, ये इनकी प्रैक्टिस है बेसिक। ये देखें थोड़ा थोड़ा दाना देने का मकसद क्या है, इनकी प्रैक्टिस वगैरह हो रही है, ठीक है। और इनका ख्याल किया जा रहा है। बेसिक इनका ख्याल कैसे करना है ये बेहतर उस्मान भाई ही जानते हैं, हमें इतना आइडिया नहीं है। तो हमारे कुछ कबूतर ऐसे थे जो मतलब उड़ कर आए हैं, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। कम अज कम भी उन्होंने 2-3 घंटे प्रवास किया, इसके बाद ये आकर बैठ चुके हैं, ठीक है। अब इनकी प्रैक्टिस हो रही है, देख सकते हैं। इनके आप मुझे नाम बताएं, क्या नाम हो सकते हैं इनके। ये देखें आप, बहुत प्यारी चीजें हैं, ये देखें आप, ठीक है। और इसी के साथ साथ इनको दाना वगैरह भी दिया है और इनको पानी वगैरह भी दिया है। आज हम लेट हो गए हैं इसी वजह से। तो जो हमारे कासिम के मतलब जो पेयर्स वगैरह थे उनको उड़ाए हमने अच्छे से, ठीक है। और ये जो मतलब नॉर्मल से हैं ये उड़ाने के लिए रखे हुए बेसिकली अच्छे हैं, शराजी बोला जाता है उन्हें सारों को, ठीक है। तो मैं आपको बच्चे दिखाता हूँ जो बेसिक छोटे छोटे बच्चे थे। तो वो कम अज कम भी 55 दिन के जो बच्चे हैं वो आपको दिखाता हूँ कौन से वाले, ठीक है। ये दिखाता हूँ आपको। एक तो ये वाला ग्रे हो गया, ये जा रहा है, ठीक है। और इसके अलावा एक वो ब्राउन सा है, और इसके अलावा एक एक ये देख सकते हैं, ये मैंने सुन लिया। मतलब ये सारे ही बच्चे हैं, ठीक है। ये इनको कम से कम भी 55 दिन हो गए हैं, ठीक है। इनकी ब्रीड वगैरह की तो भाई अब 55 दिन हो चुके हैं और इनका खास ख्याल किया जा रहा है, ठीक है। अच्छा जी, मैं आपको एक चीज और बता देता हूँ। मतलब ये जो हमारे कासिद की मतलब मादियां वगैरह हैं, ये देख सकते हैं ये सब ही उड़कर आई हैं, कम से कम भी 2-3 घंटे उड़कर आई हैं, ठीक है। वो मैंने वीडियो नहीं बनाई, मैं थोड़ा सा लेट हो चुका था, ठीक है। ये कम से कम भी 2-3 घंटे उड़कर आई हैं। इनके सांस देख सकते हैं किस तरह फूले हुए हैं, ये देखिए आप। तो इनकी प्रैक्टिस भी करवाई जाती है, क्योंकि आजकल इनकी जो बाजी वगैरह होती है, साल बाद इनकी बाजी होती है, उसमें हमने देखना होता है कि इनको 600 किलोमीटर से छोड़ा जाए, उसके बाद ये मुकम्मल अपने घर आ जाते हैं। तो ये उस्मान भाई देखें और मुनीब भाई भी उनके पास खड़े हुए हैं, ये देखिए। तो ये उड़ाने में बेसिक ये उस्मान भाई का बहुत रूल है, ये इनका बहुत ख्याल करते हैं इन वाले पिजनों का, ठीक है। और ये इनका अच्छे से देखभाल करते हैं। तो ये जो मैं आपको बता रहा था उड़ाए हैं हमने, कम से कम भी 2 घंटे इनकी प्रैक्टिस करवाई है। मतलब इनको एकदम एक ही दम इनको दाना वगैरह तो नहीं देते हम। वो क्यों है कि इनकी प्रैक्टिस अच्छे से हो जाती है कि अपने घर को अच्छे से पहचान लेते हैं, ठीक है। और इसी के साथ साथ मैं आपको दिखाता हूँ हमारे जो कुछ दिन के जो पेयर्स वगैरह हैं उनके जो बच्चे हैं, ठीक है। मैं अपने बच्चे को ब्रीड भी करवा रही थी और ये इनकी मेडिसिन आ गई, ये देख सकते हैं। तो मेडिसिन का भी इनका काफी ख्याल किया जाता है, ठीक है। इसी के साथ साथ मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखें ये पेयर्स मुझे बहुत अच्छा लगता है ये वाला। इसका नाम बताएं आप। बहुत अच्छी चीज है ये पेयर्स। और कुछ पेयर्स ये हैं जो उड़कर आए हैं, ठीक है। ये सारों की मतलब 2-2 3-3 घंटे इनकी प्रैक्टिस वगैरह करवाई है, तो इनका काफी ख्याल किया जाता है। और एक चीज मैं आपको और बताता हूँ, ये देख सकते हैं ये हमने जो बनवाया हुआ है ये वाला सिस्टम, इधर से पिजन जाता है अंदर से सीधा नीचे उतरता है। वो भी वीडियो में ऐड कर दूंगा, आप देख लेना मतलब क्या सिस्टम बनाया हुआ है ऐड करने का। इसके अंदर जो पिजन जाता है वो भी सिस्टम मैं आपसे शेयर करता हूँ। वैसे मैंने वो भी वीडियो बनाई है, वो वीडियो आपसे शेयर करता हूँ, इसके अंदर जाने वाला सिस्टम जो है। इसके अलावा आप ये देख सकते हैं इनको खाने की बहुत ज्यादा भूख लगी हुई है। उस्मान भाई लेने गए हैं इनका दाना, मतलब फ्रेश दाना, पहले तो था कल वाला, ठीक है। तो लेकिन अभी इन्होंने जो चेंज किया है वो न्यू दाना चेंज किया, वो भी आपसे डिस्कस करते हैं जो इन्होंने न्यू दाना चेंज किया है। तो ये देख सकते हैं इनका गर्मी का दाना, ये गर्मी का, ये देखें दाना बहुत अच्छा है। इसमें मकई भी डाली गई है और कनक भी डाली गई है, इसके अलावा काले चने भी हैं, काले चने भी हैं और भी मतलब बहुत सी चीजें इसमें डाली हुई हैं।
इनके फायदे क्या हैं बेसिक गर्मियों के लिए? एक तो ये पीरियड को ठंडक वगैरह देते हैं, और इसके अलावा इनकी सेहत भी सही रहती है, और इसी के साथ साथ इनकी रफ्तार भी बहुत अच्छे से चलती है तेजी में। तो ये इसलिए दिया जाता है दाना। दाने तो वैसे बहुत से होते हैं, लेकिन ये खास दाना है, ये देख सकते हैं आप। तो इनकी प्रैक्टिस के लिए दिया जा रहा है सारा सिस्टम। जो इनकी प्रैक्टिस है उनका ख्याल काफी किया जाता है। तो मैं आपको ये दिखा देता हूँ, ये बहुत दूर से उड़कर आए हैं, ये देखिए आप सारे। ठीक है, तो ये काफी दूर से उड़कर आए हैं, इनकी प्रैक्टिस वगैरह भी अच्छे से करवा रहे हैं। तो अमरीक भाई की मैंने आपको शक्ल भी दिखाई नहीं थी, ये देख सकते हैं इनके साथ खड़े हुए हैं। तो बेसिक ये इन्फॉर्मेशन ले रहे हैं इसी बारे में कि बिजनेस करते क्या है, इनका फायदा क्या है। हमें तो इतनी आइडिया वगैरह तो नहीं है बिजनेस का। और इसके अलावा आपको ये पेयर दिखाता हूँ ब्लैक। ये देखिए पेयर्स कैसा है, बहुत प्यारा पेयर है ये। ठीक है, इसका पेयर मुझे वैसे ही बहुत अच्छा लगता है, और उनकी प्रैक्टिस करवाई जा रही है। मैंने उस्मान भाई से पूछा है कि इनको थोड़ा थोड़ा दाना क्यों दिया जा रहा है। बेसिक ये कहते हैं कि इनको पता चल जाता है कि अपने घर का कैसे अपना घर याद आता है किसी को। थोड़ा थोड़ा दाना देने का मकसद ये है कि इनको घर याद रहता है। तो ये इनके कहने का मकसद ये है, हमें तो इतना पता नहीं है। और इन्होंने ये बताया कि थोड़ा थोड़ा दाने देने से पिजन को अपना घर याद रहता है। तो इनकी ये अच्छे से प्रैक्टिस वगैरह करवाते हैं वैसे तो मैंने आपको वो भी दिखा दिए थे जो 55-60 दिनों के बच्चे थे, वो भी माशाल्लाह आज चल रहे हैं। ये देखें, ये आगे गिरे, ये जो अकेला फिर रहा है, ये छोटा है बिल्कुल, देखने लग रहा है आपको छोटा, ये बिल्कुल छोटा सा पिजन है ये वाला। और इनकी भी काफी प्रैक्टिस करवाई जा रही है। तो ये देखें, दो दो दाने दे रहे हैं, ये आगे हैं। तो आपसे इंशाल्लाह वो भी वीडियो शेयर करेंगे जब ये अंदर जाएंगे, इनको कितनी भूख लगी हुई है खाने के लिए, तो वो भी आपसे शेयर करते हैं। अभी दाने से कितने बेताब हुए थे। मतलब ये एक ही दम इन्हें दाना नहीं दिया जाता, पहले इनकी प्रैक्टिस करवाई जाती है, फिर इन्हें दाना दिया जाता है। ये देख सकते हैं आप। ठीक है, अगर एकदम इन्हें दाना दें, एक ही तरह इनको दाना दें, एक टाइम में इनको दाना दें, वो काफी मसला हो सकता है। प्रैक्टिस नहीं होगी, मतलब उड़ नहीं सकते ये, मतलब अपने हिसाब से भी इनकी प्रैक्टिस वगैरह करवाते हैं। तो इस हिसाब से देख सकते हैं, जैसे कुछ अरसे के भूखे हों, लेकिन इनको डेली दिया जाता है। और ये भी बेसिक है, इनसे मैंने पूछा है कि इनको दाना एक ही टाइम दिया जाता है गर्मियों में, और एक ही टाइम ज्यादा बेस्ट रहता है वैसे दाने के लिए। और ये देख सकते हैं अब इस टाइम माशाल्लाह किस तरह ये खा रहे हैं शौक से। और ये दाना वैसे ही गर्मियों में बहुत बेस्ट है, जैसे आजकल की गर्मियाँ, ये देख सकते हैं आप, धूप वगैरह है, तो के लिए वैसे दाना बहुत ज्यादा बेहतर है। और इनको पेट भर से भी नहीं खिलाया जाता, ठीक है, इस बात का भी इनका ख्याल किया जाता है। तो ये बहुत अच्छे पेयर्स हैं। आप इनके नाम वगैरह बताएं हमें कमेंट में, तो इनके बेसिक नाम क्या है और ये चीज़ें क्या है, अच्छी चीज़ें हैं ये नहीं, ठीक है। और इसी के साथ साथ मैं आपको और भी शेयर करता हूँ वीडियो। देख सकते हैं मातियाँ सारी निकल रही हैं, ये दाने वगैरह के लिए उस्मान भाई ने बताया कि इनको दाना वगैरह भी दिया जाएगा। ये मातियाँ आपको दिखा रहे हैं, वो देखते हैं, ये सारी मातियाँ अब निकलेंगी। ये देख, ये आ गई बात। ये देखें, इनकी भी प्रैक्टिस करवाई जा रही है। ये देख मुकम्मल तौर पर प्रैक्टिस हो रही है। वो देखें अभी भी आखिर तक आ रही हैं। काफी पेयर्स रखे हुए हैं बहुत अच्छे अच्छे वाले, तो इनकी सेटिंग बहुत अच्छे से करवाते हैं उस्मान भाई। अब उड़ने लग गई हैं वो, जो पेयर है मतलब उनकी सेटिंग करवा रहे हैं। तो अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी है, लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलें। अल्लाह हाफिज़।